Assalamu alaikum, this is Faiza Khalid. I'm doing my research thesis under the program of TV, film and theatre. And topic of my thesis is identity construction and political positioning through the dress in Pakistani films. Well, what I have done, that I have studied the and to examine the role of political leaders and who is shaping the identity of basically of Pakistan through the dress in the use of Pakistani films. Basically, research investigate karti hai the characters of key leaders like Muhammad Ali Jinnah, Fatima Jinnah, Ayub Khan, Zia and Bhutto, aur isko analyze karti hai that leaders kaise build karte hain apni identity ko through the adaptation of a specific dress code, aur kaise wo influence or inspiration kaise build hoti hai on the characters of films and on the characters of a common man on a society. So I covered the decade from 1940s to 1970s, and well, by using a qualitative content analysis method, I analyzed Pakistani films and its scenes and archived photographs of all key leaders, which I mentioned, to inquire the process of identity construction, jo draw karta hai parallel link ko between political figures, their choice in dress, and its adaptation and replication in Pakistani films and in society. Well, 16 films are shortlisted, awarded films are shortlisted. So the finding showcase the politics and cultural basically challenge to prevailing the identities and see ki uski transformation with time kaise revolve hoti hai, because identity with time revolve hoti rehti, wo static nahi rehti. Well, since my childhood, I was thinking that film ek bahut segregated or isolated medium hai, aur filmmakers or actors jo hain wo bade unapproachable or unlinked basically society se hain. Then I realized and I found ki film is a medium जो कि लिंक करता है विद द सोसाइटी इन टर्म्स ऑफ नैरेटिव एंड इन टर्म्स ऑफ इवन कॉस्ट्यूम्स एंड विद द सिस्टम ऑफ स्टेट जो कि पॉलिटिकल लीडर्स रन कर रहे होते हैं. सो थ्रू दिस अप्रोच द रिसर्च कंक्लूड्स अ न्यू पर्सपेक्टिव दैट हाउ स्टेट की लीडर्स एंड की प्लेयर्स जो रियल हीरोज होते हैं स्टेट के स्पीक्स अबाउट द आइडेंटिटी एंड बाय द अडैप्टेशन ऑफ स्पेसिफिक ड्रेस एंड और कैसे वो एक्सपोज होती है, उसकी रेप्लिकेशन कैसे नजर आती है ऑन द ड्रेसेस एंड ऑन द सोसाइटी. So why I have done this? There's a reason that because dress bahut tightly interweave karta hai ek concept of identity ko, culture ko and society ko between the reality and representation, aur wo kaise change hota hai with the period of time and with eras. So taking film as a medium, it reflects the socio political changes in society through the dress and films, because social and politics jo factors hain वो इन हाउस ऑन हाउस लिंक्ड करते हैं विद द सिविल सोसाइटी विच आर इन्फ्लुएंस्ड बाय ऑन गोइंग सोशल पावर्स एंड वी रिप्रेजेंट आर इंडिविजुअलिटी फ्रॉम आर ड्रेसेस इन द सोसाइटी जो हमारे लैंड बिलीफ कल्चर को पोर्ट्रेट कर रहा होता है थ्रू आउट बिकॉज कल्चर इज़ अ सोशल नॉर्म ह्यूमन सोसाइटी में और एक पर्टिकुलर ग्रुप के साथ कल्चर बनता है विच कवरिंग लैंग्वेज रिलीजन habits, cuisine and even costume. There's a background of my study that kaise Muhammad Ali Jinnah and Fatima Jinnah had western lifestyle and they are very foreign qualified Muhammad Ali Jinnah and they used to wear western inspired clothes, but this strong performer and they played a significant role to construct a Muslim man and Muslim woman in a society and through the dress code or unke dress code ke through उन्होंने एक नेशनलिज्म को प्रमोट किया जिससे एक पब्लिक एसोसिएट करती थी. लाइक मोहम्मद अली जिना अडाप्टेड अ शेरवानी एंड शलवार एंड फातिमा जिना अडाप्टेड अ गरारा सूट और वो एक उस एक एक पेट्रियटिज्म को पोर्ट्रे करता था. सो दे अडाप्टेड देयर बेसिकली स्पेसिफिक ड्रेस कोड एक पोर्ट्रे करने को एक नेशन के. सिमिलरली गांधी ट्रांसलेटेड द मैसेज ऑफ पेट्रियटिज्म थ्रू हिज लेटर. लाइक इन 1901 he traveled in the third class compartment and he was in the tour of India and he witnessed the terrible poverty of India during his journey and he questioned his identity and he rejected his frock coat and adapted the dhoti kurta and the shalwar. So Gandhi boycotted imported clothes and English suit aur usne har gharane India ke har gharane ko ek charkha diya ki har gharana India ka apna kapda khud banayega. That's why we can see स्पिनिंग व्हील का साइन, चरखे का साइन ऑन देअर फ्लैग
जो कि सिंबल और एक एक सिंबल क्रिएट करता है सेल्फ सफिशिएंसी का. सो दैट्स व्हाई दिस इंक्वायरी दैट कैसे पॉलिटिकल लीडर्स शेप करते हैं आइडेंटिटी को थ्रू देयर ड्रेस कोड. वेल देयर इज अ ब्रिटिश कमेंटेटर ऑन फैशन इमेज एंड आइडेंटिटी फ्रैंकलिन कैरल. इनकी बुक है फैशन कॉस्ट्यूम स्टाइल जो कि 2012 में पब्लिश हुई. एंड इनका फॉरवर्ड पेज का ओपनिंग सेंटेंस था जो मैंने अपने इंट्रोडक्शन में भी ऐड किया हुआ है, दैट क्लोज ऑफर अ डायलॉग विच इज़ रिच इन सोशो पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट फॉर दोज हु वांट टू अंडरस्टैंड दिस लैंग्वेज. सो बेसिकली ड्रेस इज अडैप्टेड इन फिल्म इज फ्रॉम अनगोइंग सोशो पॉलिटिकल रीजंस. वेल देयर इज अ रिसर्च क्वेश्चन ऑफ माई, मेरे पास दो इंक्वायरीज हैं, दैट हाउ फिल्म्स फॉर्मुलेटेड सोशो पॉलिटिकल आइडेंटिटी ऑफ पाकिस्तान थ्रू ड्रेस. सेकेंडली कि कैसे ड्रेस पाकिस्तानी फिल्म्स में रिप्रेजेंट करता है एक स्पेसिफिक सोशो पॉलिटिकल बैकड्रॉप को ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. बिकॉज ड्रेस पेंट्स अ विजुअल परसेप्शन ऑफ द बॉडी एंड क्लोथिंग बेसिकली इज वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल लेयर ऑन द बॉडी ऑन द स्किन बिकॉज इट इज एसोसिएटेड विद द ह्यूमन बॉडी एंड द ह्यूमन स्किन. वेल आइडेंटिटी इज most complex, I must say, term which replicate the person's color, dress, religion and draws the social and political mindset. Or fashion ek aesthetic expression hai aur clothing ek image ko represent karta hai. For example, Madonna was the very famous icon of 80s and she was an ideal female agency for a new generation of empowered women. So she created the identity through her clothes, through her costumes, through her getup. On by performing on the stage. So how clothes create kar rahe hote hain ek image ko. Similarly, socio-political means social and political factors jab combine hote hain to wo ek society ko hit kar rahe hote hain on the move of time. And revolution of dresses affect kar rahe by socio-political conditions such as World War II mein lengths and the volumes were changed. Because of the less material available on that time and rational clothing and utility clothing were in fashion. So kaise ek state ke jo situations hain wo fashion aur clothes pe affect karti hain. So to express who we are is a very challenging approach and dress helps to create a self image to others in a louder voice in non verbal communication. Similarly identity is like it's a very complex form in the form of that there is a जो हमारी स्किन पे जो एक सेकेंड लेयर होती है क्लोथ्स की वो बेसिकली एक साइकोलॉजी हमारी माइंड के सेट के साथ खेल रही होती है. बिकॉज इट हैज़ इन साइकोलॉजी विद प्लेस विद आर माइंड सेट बिकॉज इट्स कम्युनिकेट्स एंड कंट्रोल्स आर माइंड्स. फॉर एग्जाम्पल इफ अ पर्सन वियर्स अ ऑफिस सूट वो बड़ा एक्टिव और प्रोडक्टिव अपने आप को एक उसके अंदर वो एक फीलिंग्स आ जाती हैं. इफ द सेम पर्सन वियर्स अ स्लीप सूट वो स्लीपी और लेजी फील करता है. इफ अ पर्सन वियर अ एक्टिव वियर तो वो बेसिकली वर्कआउट की सिचुएशन में चला जाता है. सिमिलरली लाइक टुडे आई एम वेयरिंग अ सिंपल ऑन अ सिंपल कुर्ता, एक मैंने कॉन्शियसली एक जैकेट पहनी है ताकि बिकॉज ऑफ दिस स्ट्रक्चर ऑफ दिस शोल्डर पार्ट ऑफ द स्ट्रक्चर ऑफ दिस बेसिकली जैकेट एक कॉन्फिडेंस ताकि मेरे अंदर डिवेलप हो. एट दिस टाइम consciously I wear this pearl of strings because it's a sign of basically a good luck and protection and dignity and calm and symbolize the feminine wisdom. So I mean to say it, clothes give you a psychology jo ki ek mindset ke sath aapke mind ko control kar rahi hoti hai sath sath. Well there are few assumptions of my study. The key assumption is that to transform the mindset and thinking pattern of people, that film and reality are not segregated. And to change this thinking pattern of people, that dress has the power to reveal the notion of identity which revolves with time. Well, and fashion and films, they have two different disciplines in academia, and they are new one disciplines in academia. So this study will help create a bridge and do collaboration between the social sciences, these social sciences discipline. So it will mature our vision and give a new perspective. And there is a less scholarly debate in Pakistan. And somehow it's still in basically uncharted territory a little bit at some extent.
Well, this approach is also initiating a debate on academic level. That film on industrial level, on an academic level, that how close inform cultural segregation and formation of society. So because it's registered the facts that societal events like partition, वो एक एक isolated event नहीं था, वो basically बस जितना वो एक real life event होता है, वो narrative के through कहने के link up करके film के through show up हो जाते हैं, same like dresses. So it gives a new perspective for studying the language of dress which craft the identity. Similarly, currently in 2019, the adaptation of Western culture gets very common in Pakistan, which has no harm because of the diverse cultures are emerged and because of the globalization. So there's no harm, but my point is just, my expectation is of this research is to build the respect of identity. Which shaped by political leaders, वो कैसे view करते हैं social cultural perspective को in terms of dresses, because dress speaks the viewer's lands, culture and beliefs. Then there are few literature, but I go through that some existing literature reveals the basically terminologies which are used. There's an encyclopedia of South Asia and South Asia. It has 10 volumes, but this is the 4th volume. Which is Encyclopedia of World Dress and Fashion. This is basically Jasmine Demjia, who is an Indian art historian and former UN worker. He wrote this and he said the history in this history of the dresses in all South Asia and Southeast Asia basically countries. और कैसे इसमें ये बताया गया है कि उसकी revolution dresses की land के साथ और culture के साथ कैसे link up करती जाती है. Similarly, there is another book of saris. In this there is 108 ways of saris wrapping and draping styles in it, which covers the state of India like Gujarat, Kerala, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal. Ke har state mein wrapping style jo sari ka hota hai wo different hota hai, aur us wrapping style se aur drapery se idea us specific region ka lagaya jata hai. So this book is basically by Ratha Kapoor Chisti, jo sari historian hai and textile basically scholar hai in India. This is book Journey Through Lens in Pakistani Cinema. So author, producer Jazbul and Jamal Suhail ki ye book hai, last year published hui thi 2018 mein. I bought this book from the Lok Virsa of Islamabad, and isme focus kiya gaya hai ki history of cinema subcontinent mein jo thi, and isko as an cultural heritage ke vision se basically bataya gaya hai. There's a Ritu Kumar, who is a very famous Indian pioneer fashion designer. In 1999, she published this book, Costume and Textiles of Royal India, and she reveals the evolution of costumes and its royal styles like jama and rukha, sherwani and garara. कि कैसे उसकी stylization कैसे with time translate होती गई. There's an Azad book, Mushtaq Azad's book, जिसमें he covers the 50 years of cinema, understanding the mindsets of political leaders of that precise decades. Aisha Jalal is a professor of art at Tufts University at US, जिसमें उन्होंने मंटो की original stories and sketches को portrait किया है, और 20th century का एक बहुत famous short story writer मंटो ने हैं, और जिसमें उन्होंने हिस्ट्री ऑफ पार्टीशन को बेसिकली उनकी पॉइंट ऑफ व्यू से, उनकी नज़र से सारा बेसिकली उसको लिखा है, और उसके उनके लेटर्स, ओरिजिनल लेटर्स उसमें सारे मेंशन हुए हैं. एंड ही पब्लिश दिस बुक इन 2013. वेल, दिस अनदर द बुक एशियन कॉस्ट्यूम एंड टेक्सटाइल, जो कि इटालियन टर्किश कपल है, उन्होंने बेसिकली इसकी एडिटिंग की है 2011, एंड दिस इज अ प्राइवेट कलेक्शन विच कवर्स द 5 टेरिटरीज लाइक एशिया माइनर, सेंट्रल एशिया एंड साउथ ईस्ट एशिया एंड फार ईस्ट एशिया, कि उसमें बेसिकली उसकी स्पेसिफिकेशन हर टेरिटरी की कॉस्ट्यूम के थ्रू बेसिकली इसमें एक्सप्लेन हुई है. गांधी बिफोर इंडिया, विच इज़ बेसिकली बाय इंडियन हिस्टोरियन रमाचंद गोहा, जिसमें गांधी की सारी बायोग्राफी को कवर करते हुए बेसिकली इसके बारे में कवर किया है, बताया कि हाउ ही रिटर्न टू इंडिया फॉलोइंग 21 ईयर्स एज अ लॉयर, और साउथ एशिया में एज अ सिविल राइट एक्टिविस्ट के तौर पे कैसे उन्होंने काम किया. तो वही बहुत डिटेल में इस बुक को उन्होंने गांधी की लाइफ को बेसिकली कवर किया, और कैसे वो इंडिया तक उनकी ट्रैवल हुई.
लाहौर इज़ अ बुक जिसमें इस बुक में बेसिकली पुराने लाहौर की सारी इंफॉर्मेशन है. बेसिकली दिस बुक इज़ रिटन बाय हिंदू जो कि प्राण दवेल हैं, इंडियन ऑथर हैं. 1993 में उन्होंने पब्लिश किया बिकॉज उनकी पूरी लाइफ लाहौर में गुजरी थी. ही वॉज बॉर्न इन लाहौर, पोस्ट ग्रेजुएशन लाहौर से की उन्होंने. तो उन्होंने बेसिकली एक सेंटिमेंटल जर्नी इसमें अपनी एक्सप्लेन की हुई है. एंड इन चैप्टर 10 देयर इज अ वेरी स्मॉल चैप्टर दैट गोइंग टू सिनेमा. उन्होंने अपनी एक पर्सनल लाइफ बताई हुई कि कैसे वो पैरिस सिनेमा जो कि भाटी गेट के बाहर होता था तो वहाँ पर अपना एक्सपीरियंस बताया हुआ है वाइल वॉचिंग फिल्म. वो किस तरह से उस टाइम पर फिल्म लगती थी लाहौर में. देयर इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट बुक दैट्स कॉस्ट्यूम वर्ल्ड वाइड जिसमें सिलवेट बताया कि कैसे रिवील होती है और शेप करती है अकॉर्डिंग टू द एजेस. और स्पेसिफिकली इसमें एक चैप्टर है साउथ एशिया का जिसमें 16th to 18th century को कवर किया जब मुगल एरा था. ये कैसे 12th century में सेंट्रल एशियन मोड्स ऑफ ड्रेसेस वर इंट्रोड्यूस टू द इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो कि टर्किश और अफगान सुल्तान के थ्रू बेसिकली आए थे. वेल देयर आर मैनी थेरीज विच आर अप्लाइड बट टू थेरीज आई जस्ट वॉन्ट टू डिस्कस हियर. देयर इज़ अ ट्रिपल डाउन थ्योरी जो कि मेरी रिसर्च के साथ बेसिकली लिंक अप करती है कि कैसे हर क्लास इन्फ्लुएंस करती है हाई क्लास से. और ये एक वर्टिकल ग्रोथ है कि सबसे पहले फैशन या क्लोथिंग का जो ट्रेंड है वो एलीट क्लास पे आता है, फिर हाई क्लास में आता है, फिर मिडिल क्लास में आता है, फिर लोअर क्लास में आता है. तो देयर इज़ एन वर्टिकल ग्रोथ जैसे क्लोथिंग स्टाइल पे सबसे पहले अडाप्ट करती है दिस स्ट्रेटजी ऑफ द सोसाइटी सबसे पहले, फिर ग्रेजुअली वो एक पुअर क्लास में ट्रांसफ़र होती है. सिमिलरली देयर इज अनदर थ्योरी विच इज़ अ थ्योरी ऑफ पॉलिटिकल साइकोलॉजी कि नेशनलिज्म और जो लीडर रोल्स हैं और लीडर्स जो हैं वो कैसे एक कॉमन मैन पे अफेक्ट करते हैं. फॉर एग्जांपल नेपोलियन जो कि एक फ्रेंच एम्परर थे उनका जो ड्रेस और यूनिफॉर्म था वो सारे फ्रेंच सिंबल्स से भरा होता था ताकि वो एक कॉमन मैन उनसे एक लिंकअप और आइसोलेट कर सके. सिमिलरली देयर इज अ डिफेंस मिनिस्टर इसराइल के मूज दयान 1960s and 1970s के थे. He marked his identification with a black eye patch. और उस black eye patch से वो black eye patch उनका symbol बन गया था और जिससे लोग उनको identify करते थे और वो उनकी identity बन गया था वो black patch. French Revolution जो कि 1789 में आई थी, upper class वो बहुत fine clothing पहनती थी और अपने बालों में white powder गिराती थी ताकि वो और ज़्यादा basically whitish और लोगों से डिफरेंट लगे. बट एट द सेम टाइम ट्राउजर्स वर द मेन आर्टिकल जिससे एक क्लास का आइडिया लगाया जाता था. फॉर एग्जांपल लोअर क्लास उस टाइम पे बहुत फिटेड एंड एंकल लेंथ ट्राउजर्स पहनती थी जो रेवोल्यूशन ला रही थी, और जो एलीट क्लास थी वो लूज ट्राउजर्स पहनती थी. सो ट्राउजर्स उस टाइम पे ऐसा आर्टिकल था जिससे क्लास का आइडिया लगाया जाता था ऑन दैट टाइम. सो ड्रेस खुद ही कन्वे कर रहा होता है टू द अदर्स के अबाउट देयर लैंड एंड द प्रॉब्लम एंड द सिचुएशंस. So how I have done the study is grounded to inquire the dress codes of leaders और कैसे वो फिल्म में basically link up हो रहे होते हैं. So this qualitative study relies on the principles of interpretive and inductive content analysis. Well, interpretive is a research paradigm which are based on the assumptions of on the reality, on the human experiences, and on the social context, because and it's not an objective approach. It's better immersed in the subjective modes. So and basically, to accomplish this study, I use the qualitative inductive content analysis method also used to analyze the films and film scenes intensively, and basically. And according to this, there are almost 4,000 films from 1947 till date are basically released, including Pashto, Urdu, and Punjabi. And it is an estimated amount, which includes all flops and hits films, which based on the basically, and it covers the 7 decades of Pakistan. Sampling is the longest. I took 16 films. I shortlisted. Which are selected on the basis of the narrative and public reception. Sampling technique I used because 1957 se Nagar Awards films mein milna shuru hue the, Nagar Awards ceremonies hona start hui thi. So Nagar awarded films since 1957 are selected, but before 1957 jo maine films select kiye hain wo jo films jinhone jis film ne attain kiya silver and golden jubilee, so that films I took before 1957.
I think two or three films I have chosen which are non-awarded films because जहाँ पर मैं आपको बताना चाहती हूँ because of the why I have chosen those films because of the narrative and because the strong costumes were used जो कि मेरी basically findings को justify करते थे so that's why three films not awarded films I also used in this sources of data में there are two sources basically I have used primary sources and secondary sources. First, I would like to discuss all the primary sources. I went to Islamabad in Pakistan National Council of Arts. There, I went to the film section, जो कि इजाज़ फिर basically उसको in charge कर रही हैं. He is the co-founder of Revenue Studio. I met him for good 2 hours, and he showed me all the posters, books, journals, record, Nigar Awarded magazine. There's a Pakistan ki so shahkar film mein Yasin Gurecha ki and he gave me all 35 and 40 films shortlist karke unhone mujhe verbally bhi batayi to watch. Then I went to and visit basically PNCA mein exhibition thi on 25th December on the birth of Jinnah jisme the all the archival imagery of Jinnah and Fatima Jinnah were exhibited. जो पाकिस्तान मूवमेंट में उसमें एक जो सारा उनका रोल प्ले था दी ड्रेसेस ऑफ लीडर्स एंड जो बाकी फाउंडर्स के जो ड्रेसेस थे आई एग्जामिन दोज और जो कि इन्फॉर्म करते थे फैशन के एंड सोशियो पॉलिटिकल लैंडस्केप को ऑफ 1947 एंड इवन बिफोर दैट दैट फॉर एग्जाम्पल दर्ज एन इमेज ऑफ मौलाना मोहम्मद अली जौहर उसके नीचे काजी आजम फातिमा जिन्ना का जो कि उनका एक स्पेसिफिक ड्रेस कोड था उसमें है दर्ज एन 1933 का इमेज काजी आजम इन चुरीदा पजामा there is an again a original document भी वहाँ पे exhibit थे जिसमें ये law resolution का exhibit document है 1940s का there is an letter to Mia Abdul Aziz from Shimla 1933 का so that gave me basically a connection so basically I saw all the archives and experienced personally the imagery and the dress codes मैं सारे basically examine कर रही थी साथ साथ well इसके साथ ही there's an very important जो कि पिछली slide में भी था जो कि this the pages of attendance register of Qaizi Azam और ribbon में Qaizi Azam का नाम और उनकी information highlight की हुई है same here this is the image of sheet of admission register Lincoln University जिसमें Qaizi Azam ने school जिसमें Qaizi Azam ने law पढ़ा था तो ओरिजिनल उनकी बेसिकली रजिस्टर्स हैं और हाईलाइट उनका काइज़ी आज़म की सारी इन्फॉर्मेशन हुई है जिसमें उनका सीक्वेंस आता था सो इट गिव्स मी बेसिकली अ इमोशनल कनेक्शन विद माई स्टडीज देन एंड आई वेंट टू नेशनल आर्काइव फॉर पाकिस्तान आई मेट अनायतुल्ला बंगाली जो कि माइक्रो फिल्मिंग एंड माइक्रो स्टेटिंग ऑफिसर को हेड कर रहे थे देन आई सेम इसी आर्काइव ऑफ पाकिस्तान में एक जैसा लाइब्रेरी रिसर्च एंड रेफरेंस रूम था जिसको साजिद महमूद बेसिकली इंचार्ज कर रहे थे और वहाँ पे 1800 से 1900 के सारे न्यूज़पेपर बेसिकली उन्होंने बहुत बड़े बड़े रजिस्टर्स बना के उसको प्रिजर्व किया हुआ है सो आई सॉ देयर इज अ न्यूज़पेपर ऑफ पायनियर अलाहाबाद 1906 का न्यूज़पेपर है देन उसमें बेसिकली आई सॉ ऑल प्री पार्टीशन एंड पोस्ट पार्टीशन के न्यूज़पेपर्स और इवन 1947 का भी मैंने देखा और उसके बाद जब जना काइज़ी आज़म की डेथ हुई 48 में वो न्यूज़पेपर भी देखा प्लस 17 एंड 80s के भी आई कवर्ड सो बेसिकली आई सॉ कैट वहाँ पे जो न्यूज़पेपर का जो हाल था जो हमारे आर्काइव्स का हाल है सो बिकॉज यहाँ पे प्रिजर्वेशन नहीं है जो मैंने चीज़ एक्सपीरियंस की और मुझे इस बात ये बात फील हुई वेल एनी वेज सो आफ्टर वॉचिंग उसको मैंने एक गो थ्रू किया बिकॉज एंड देन बिकॉज जो बेजान चीज़ें भी होती हैं जो मैंने रियलाइज़ की उस वक्त जो मेरी फीलिंग्स थी कि जो बेजान चीज़ें भी होती हैं वो वो अपना असर छोड़ जाती हैं देन राइज देयर इज अ मैप ऑफ सब कॉन्टिनेंट मैंने जैसे इस न्यूज़पेपर को देखा तो ये एक न्यूज़ कॉन्टिनेंट का मैप मुझे ऑटोमेटिक लगा कि ये एक मैप बना हुआ है तो वो हिस्ट्री किताबों में और चीज़ों में रह जाती है
Then there's a newspaper of again 1906 ka. Because यहाँ पे archives की importance नहीं है, जो मुझे realize हुआ even बाहर जहाँ पे जिस room में archives होते हैं उसमें खास temperature, खास तरह का temperature maintain रखा जाता है, खास तरह का वो room होता है, खास तरह की windows होती हैं. So the person said, जो कि वहाँ पे in charge थे, मुझे मैंने कहा कहाँ से सारी सब चीज़ें आई. तो he said कि ये तो जब सब settlement हुई after partition तो लोग हमें बाद में देंगे जो उनके पास अपनी belongings थी. हमारा सारा archives तो इंग्लैंड में पड़ा हुआ है. तो उनकी बात से मैंने कनेक्ट किया बिकॉज आई वेंट टू लंडन इन 2012 विक्टोरियन एल्बर्ट म्यूजियम में. सो मैंने वहाँ पे कुछ आर्काइव्स देखे लेकिन तब मेरा इस तरह का विजन क्लियर नहीं हुआ था तो मैंने आगे डिटेल में नहीं देखा. इसी तरह ब्रिटिश इंडिया में मैंने जब गई 2012 में तो वहाँ थोड़ा वहाँ भी आर्काइव पड़ा हुआ है. तो ही सेड कि हमारा सारा आर्काइव्स असल में इंग्लैंड में है. सो हमारे पास तो कुछ भी नहीं है. सो जो भी है वो बेसिकली लोग हमें देखे हैं. सो अदरवाइज ये भी ना होता. So this is a personal diary of Qaiz-e Azam. इसी library में एक cabinet बना हुआ है Qaiz-e Azam papers का. Handwritten उनकी diary है जिसमें वो basically अपनी officially भी और personal भी उनके सारे documents इसमें cover हुए हैं. इसके हम फिर मैंने 70s और 80s के newspapers भी देखे तो उसमें खास page होता था newspaper में जिसमें film के posters basically होते थे और mention होते थे. और ये पुराना ऊपर न्यूज़पेपर है जिसमें के ट्रेन के टाइमिंग्स हैं कराची टू बॉम्बे एंड बॉम्बे टू कराची के टाइमिंग्स में मेंशन हुए हैं बिकॉज इट वाज द शेयर्ड लैंड. सो अगेन दिस वाज दी स्पीचेस ऑफ काजी आजम की हैं जो कि उन्होंने इस तरह रिकॉर्ड करके सब रखी हुई हैं जो कि दिस इज़ अ कैसेट ऑफ 1947 और 1948 की बेसिकली ये कैसेट है जिसमें उन्होंने पूरा उसको सिस्टमेटिकली इंडेक्स दिया हुआ है कि इसमें एड्रेस टू द नेशन है और फिर पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूट असम्बली का एड्रेस है इसमें स्पीच है फिर पब्लिक मीटिंग की एक स्पीच है एक रेडियो की स्पीच है. तो इस तरह उन्होंने सिस्टमेटिकली जियो वाइज उसको प्रिजर्व किया हुआ है. इसके अलावा जितनी न्यूज़ पिक्चर्स थी फोटोग्राफ्स थी उसके नेगेटिव्स उन्होंने साथ साथ उसको इंडिपेंडेंटली रखे हुए और उसको सेटल किया हुआ है. देन आई वेंट टू आफ्टर द नेशनल आर्काइव ऑफ पाकिस्तान हेरिटेज म्यूजियम ऑफ लोक विरसा बिकॉज दिस इज़ वेरी अगेन वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारे मुल्क में रीजन वाइज क्या हो रहा है बिकॉज ये मेरी रिसर्च के साथ लिंक करता था कि कैसे ट्रांसफॉर्मेशन होती है ड्रेस की कॉस्ट्यूम्स की और सेलिब्रेट्स की. सो देयर इन इस्लामाबाद आई वेंट एंड आई सी कि रीजन वाइज भी सेलिब्रेट क्लोदिंग स्टाइल्स मटीरियल्स चेंज होते जाते हैं और उनकी आर्टिजन्स और उनके स्किल्स एंड क्राफ्ट कैसे स्पेशल होते हैं हर रीजन के अलग अलग. सो इवन एक कंट्री में भी सब चल रहा होता है. सो देयर अगेन इन इस्लामाबाद आई वेंट मैं रेडियो पाकिस्तान गई जहाँ पे ब्रॉडकास्टिंग हाउस इस्लामाबाद का है. वहाँ पे बेसिकली दिस इज हेड क्वार्टर ऑफ रेडियो पाकिस्तान जिसमें आई मेट मिस सदर फ्रान जो कि सीनियर प्रोड्यूसर हैं एंड बिलाल अहमद जो कि प्रोग्राम मैनेजर हैं और उन्होंने सारा आर्काइव रिकॉर्डिंग का और स्पीचेस का दिखाया. बेसिकली इस वक्त इस टाइम पर ये कन्वर्ट कर रहे थे बेसिकली डिजिटल फॉर्म में कन्वर्जन हो रही थी तो दैन नेटवर्क पिक्चर्स कि कैसे वो कन्वर्ट करें पुरानी स्पीचेस को. जैसे उस टाइम में ये उसकी लाइब्रेरी है रेडियो पाकिस्तान के एक सेक्शन है जिसमें वो सारे जितने प्रोग्राम्स रेडियो में ऑन एयर होते थे ब्रॉडकास्ट होते थे उसकी वो फिर एक अहम मैगजीन में ये पब्लिश होते थे वो साथ साथ उसकी रिकॉर्ड रखते जाते थे और इसमें सारी स्पीचेस जना की जाहुलक की और बेसिकली अयूब खान की वो सारी उन्होंने बहुत सिस्टमेटिकली लाइब्रेरी में प्रिजर्व की हुई हैं और उसको डिजिटली भी बेसिकली उसको ट्रांसफ़र किया हुआ. वेल आफ्टर ऑल दी प्राइमरी सोर्सेज मैंने एक्सपीरियंस किया प्राइमरी सोर्सेज को विजिट करके और फिर उसके डेटा कलेक्ट करके कि जो ये रिसर्च है बेसिक क्वालिटेटिव रिसर्च इज़ बेस्ड ऑन असम्पशन वो एक सोशल रियलिटी और ह्यूमन एक्सपीरियंस पे बेस करती है और ये बड़ी सब्जेक्टिव अप्रोच होती है इसकी एंड और कैसे सोशो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट के थ्रू वो ट्रांसफॉर्म और रिवॉल्व होती जाती है. सो देन फॉर द सेकेंडरी डेटा आई गॉट द नॉलेज फ्रॉम बेसिकली बुक्स मेनली जो मैंने अपनी लिटरेचर रिव्यू की स्लाइड्स में भी मैंशन की हैं एंड देन आई गो थ्रू द आर्टिकल्स ऑफ जर्नलिस्ट नदीम एफ पराचा नदीम फहीम पराचा जिन्होंने बहुत पॉलिटिक्स फिल्म्स एंड कल्चर के बारे में लिखा हुआ है. देन पार्टी हाउस की बेसिकली आर्टिकल्स आर रेड ब्रिटिश काउंसिल में आई यूज टू सिट एंड वर्क
वहाँ पे बेसिकली सारे मैं जो डेटा है वो कलेक्ट करती थी और हैंड रिटन नोट्स मैंने बहुत बनाए हैं, पूरी मेरी फाइल उसकी बनी हुई है एंड देन फिर उसमें से शॉर्ट लिस्ट करके चीज़ें करके मैंने फिर उसको एडिट करके देन आई एडिट इन दिस. वेल द रिसर्च इज ऑल्सो क्वेश्चन कि कैसे एक जो ड्रेस फिल्म्स में यूज़ होते हैं वो ट्रांसफॉर्म होते हैं और लिंक करते हैं और टू द डिस्कोर्स ऑफ आइडेंटिटी. सो ये स्टडी बड़ी इंटरवीव करती है कल्चर के साथ और सोसाइटी के साथ और टेकिंग फिल्म एज अ मीडियम बेसिकली इट रिफ्लेक्ट द सोशल पॉलिटिकल चेंज इन सोसाइटी थ्रू ड्रेस एंड फिल्म्स एंड टू अनफोल्ड दिस इंक्वायरी ये रिसर्च एग्जामिन करती है पाकिस्तानी सीन्स को फ्रॉम 1940s टू 1970s. वेल बिकॉज फिल्म बहुत एक कम्युनिकेटिव स्ट्रॉन्ग विजुअल मीडियम है सो आई यूज़ दैट इन दिस. एंड सबसे पहले मैंने जो सैम्पल यूज़ किया है दैट इज़ द प्री पार्टीशन की फिल्म बिकॉज हिंदूज एंड मुस्लिम शेयर्ड फिल्म हिस्ट्री एंड ड्रेसेस फ्रॉम सिंस 1896 टू 1947 इन सब कॉन्टिनेंट एंड बॉम्बे एंड लाहौर वर द मेन वेरी इंपॉर्टेंट डोमेन इन फिल्म हिस्ट्री. सो दिस इन फिल्म राजा हरिश्चर जो कि रिलीज़ हुई थी 1913 में बॉम्बे से रिलीज़ हुई थी और लाहौर में डॉटर ऑफ टुडे रिलीज़ की थी. सो दिस इमेज इंटरव्यूज द कॉस्ट्यूम्स ऑफ हिंदूज एंड मुस्लिम्स लाइक किंग हरिश्चंद इज ड्रेस्ड अप इन द स्टाइल ऑफ किंग जो कि मुगल एरा को डिपेक्ट कर रहे हैं एंड ही इज वेयरिंग अनरखा ओवरलैप स्टाइल में विद अ स्ट्रेट सिलवेट एंड द ओपनिंग ऑफ रैप अराउंड जो है वो एक वेस्ट बेल्ट के साथ कंट्रोल कर रहे हैं एंड जैसे किंग अकबर ने सबसे अनरखा से पहले जामा इंट्रोड्यूस करवाया था टू मुस्लिम्स एंड हिंदूज. जामा एक ही डिज़ाइन का था लेकिन उसकी ओपनिंग से हिंदूज एंड मुस्लिम में डिफ्रेंशिएट किया जाता था. लेफ्ट साइड पे जो ओपनिंग होती थी वो हिंदूज के लोगों के लिए होती थी, उसी जामा की राइट साइड पे ओपनिंग मुसलमानों के लिए होती थी. सो उस ड्रेस की ओपनिंग से हिंदूज एंड मुस्लिम्स में डिफ्रेंशिएट किया जाता था फॉर दैट टाइम. सो द सो जो इतने माइनर एलिमेंट्स भी हैं दैट ऑल्सो प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन आइडेंटिफिकेशन. Same here in the there's a woman standing on the right side in sari. Basically it's not woman, he is a man. He is Anahari Salok jo ki Rani Chandramukhi Chandramati ka role ki hai in the film because at that time film suffered from cultural taboos because sare jo male stars the wo female figures ka role play karte the in films because the women were not allowed and were not willing to work on that time in films. So he wore a wrap, he basically wrapped and draped a sari around her body to portray herself in a female character. There's another sample, Khandan, jo ki direct ki thi Shaukat Hussain Rizvi in 1942. Basically Khandan was a social Muslim film, represented ethnic culture through the dress. Paran and Noor Jahan were the main lead role, you know, basically players in this film. परान जिन्हें अनवर का रोल प्ले किया है इस कॉलरलेस कुर्ता विद अ प्लैकेट एट फ्रंट और शलवार पहनी हुई है बहुत लूज शलवार जो कि धोती की इंस्पिरेशन जिसमें लिंकअप हो रही है बिकॉज इट्स इंस्पायर्ड विद अ धोती बिकॉज धोती एंड शलवार लूज शलवार दोनों उस टाइम पर बहुत कॉमनली यूज होती थी. नूरजहां इज इन गरारा सूट विद अ नील एंड शर्ट एंड ऑन दिस इमेज शी बेसिकली कवर्ड हर हेड विद अ वेल. सो दीस कैरेक्टर्स क्राफ्टेड द कल्चरल सेटअप इन द film by adapting the traditional dress which shaped the individuality in the films. Dress code basically played a very important and significant signal to create the self image to others. Aur jo history of political events hain usko hum separate nahi kar sakte because wo saath saath connection uska jo influence hai wo saath saath chal raha hota hai. So because political leaders declare kar raha hota hai through their basically system and through their dress, through their adapted dress, ek nationalism ko. So this was the basically situation of All India Muslim League, 1940. 20 minutes. 20 minutes.
So these are the 25 members, jisme Faiza is an Aliyapanil Khan is Sherwani with a churta pajama, and there's a very there's only woman is standing here, Amjada Begum, jo ki Maulana Muhammad Ali Johar ki wife hai. Basically she's the only woman standing with the 24 members, aur unka ek dress ek confidence ko basically portrait kar raha hai, jo unka burqa hai. Again there's a film jo ki ek it's 1947 mein before independence June March ko release hui thi, subcontinent mein culturally shared land tha us time pe, and we can see basically the three languages written here, Hindu, Urdu, Hindi and English. जिससे ये आइडिया होता है कि एक कल्चरल शेयर्ड लैंड था उस टाइम पे, एंड बेसिकली दिलीप कुमार एंड नूर जहाँ वर दी मेन की लीडर्स एट दैट फिल्म. देयर इज अ सीन ऑफ दिस फिल्म शर्ट में है, पीछे शलवार कमीज में उसकी फेलोज हैं एंड शी इज इन कॉस्ट्यूम. नहीं नहीं मैम. सो देयर इज अनदर सीन, सो मैं उसको प्ले नहीं करती हूँ, यू हैव लेस टाइम. हाँ मैं इसको एंड का वो दिखा देती हूँ. जी जी वो एंड से मैं दिखाती हूँ उसका. बेसिकली मैं आप भी देर इज अनदर इवेंट, ओकेजनल नेशनल इवेंट जिसमें जिना इज इवेंट ऑफ 1944, जिना इज इन सूट, फातिमा जिना इज इन साड़ी, एंड जैसे सईदा बेगम जिन्होंने एक होस्ट किया था कश्मीर में एक इवेंट को, और शी इज इन शलवार कमीज विद अ सेट पार्टिंग हेयर स्टाइल. सो आई जस्ट वॉन्ट टू, एंड देर इज एन इमेज ऑफ माई photograph of my mother who used to work in a deaf and dumb school. She is in sari and she is standing with the two her students jo deaf and dumb thi. Basically dress jo identity build kar raha hota hai film ke characters mein, wo basically ye phenomena equally apply ho raha hota hai on society. I want to see in this light just a connection with the social national event, with the film and with the society. कि कैसे ड्रेसेस लिंक अप करते हैं, साड़ीज एक कॉमन आइटम आर्टिकल है, ड्रेस सूट इन दोनों में कॉमन आर्टिकल है, एंड इसी तरह से इवन के हेयर स्टाइल्स भी इस तरह से लिंक अप हो रहे हैं. वेल दिस 11th 1947 जब मार्क द टाइम व्हेन इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान बिकम अ रियलिटी, एंड दिस इज टाइम जिन्ना टुक अ ओथ एंड एक प्रेजिडेंशियल एड्रेस कर रहे हैं इस टाइम पे. well, this image is a documentary. The Muslim society of Yemen has now an independent homeland, in keeping with their social and cultural institutions according to their own lights. On August 14, 1947, power was transferred. Muslims, monarchs, the government, and everyone stayed in our national history. सो दिस अनदर इमेज, ये एक वीडियो है वो मैं उसको प्ले नहीं करती. इसमें फैज़ आज़म एंड फातिमा जिना का बेसिकली एक स्ट्रॉन्ग पर्सोना, वो एक नेशनल इवेंट पे जा रहे हैं तो वो पोर्ट्रेट हो रहा है. सो बेसिकली इस वीडियो में ये सारे एक्सप्लेन था. जिस तरह पाकिस्तान की एक इंडिपेंडेंस लैंड मिला हमें, उसी तरह फिल्म इंडस्ट्री को भी एक आइडेंटिटी मिली, और फिल्म तेरी याद वॉज द फर्स्ट फिल्म जो कि दांग चंद जो बंगाली डायरेक्टर हैं
बेसिकली उन्होंने इसको डायरेक्ट किया था. ये एक हिंदू फैमिलीज के इर्द-गिर्द रिवॉल्व होती है और पार्टीशन की टाइम के थीम को लेके इस फिल्म के बारे में सारा एक्सप्लेन हुआ है. लाइक इन द लोअर इमेज नासिर खान इज सोफिस्टिकेटेड ड्रेसअप इन इंग्लिश सूट एंड आशा भोसले इज इन गरारा सूट. कि कैसे ये बेसिकली उस वक्त जना दिस इज़ द न्यूज़पेपर ऑफ 14 अगस्त 1947 का डेली गैजेट का न्यूज़पेपर है. इस टाइम पे पब्लिश हुआ था विद द स्टेटमेंट दैट अगस्त 15 विल मार्क द फुलफिलमेंट ऑफ प्लेज जो कि राइट साइड पे मेंशन हुआ है. ही वेयर्स अ बेसिकली इंग्लिश सूट और उसमें नासिर खान ने उसी तरह की एक ड्रेसिंग अडॉप्ट की हुई है. फातिमा जना इज़ इन गरारा जो कि दो लेग्स पे बेसिकली कॉन्सिस्ट होता है विद हैविंग गैदर्स एट नी लेवल अबव नी लेंथ उसकी शर्ट है एंड देयर इज़ अ वेल ऑन हेड. सो बेसिकली ये अडाप्टेशन जब हम एक रियल फोटोग्राफ में देख रहे होते हैं दिस इज अ रियल फोटोग्राफ ऑफ 1950s. शी इज़ माई पुप्पो. ये 1958 का बेसिकली इमेज है फोटोग्राफ है जिसमें शी इज़ इन गरारा सूट विद अ वेल ऑन हेड जो कि इंस्पिरेशन और एप्लीकेशन नज़र आती है इसमें फिल्म की भी और लीडर की भी. एंड ही इज इन मोहम्मद रियाज माई पुप्पा इज इन ड्रेस कोड बेसिकली बिकॉज 1930s एंड 1940s में इंग्लिश सूट वॉज द ऑफिशियल ड्रेस ऑन दैट टाइम. अब बाद में शेरवानी एंड शलवार की अडाप्टेशन हुई स्लोली स्लोली आफ्टर दैट बट कॉमनली वहाँ पर एक इस तरह का डिमांड यूज टू हुई है इंग्लिश सूट्स ऑल्सो. वेल आई जस्ट वॉन्ट टू सी द लिंकेजेस एंड द रियल लाइफ फोटोग्राफ एविडेंस कैसे स्कैन करते हैं और कैसे ये रियलिटी और उसकी रिप्रेजेंटेशन हैंड इन हैंड मूव होती है और कैसे पॉलिटिकल आइडेंटिटी वो एक पहनने वाले के रियल लाइफ को पोर्ट्रेट कर रही होती है. सो एक कॉमन जो हमें एक लिंक नज़र आता है वो इन तीन मीडियम्स में इक्वली वी कैन सी दैट. देयर इज एन अगेन अ सैम्पल ऑफ पार्टीशन ऑफ इंडिया व्हिच वाज अ मिलिटरी मूवमेंट. हिंदूज एंड मुस्लिम्स वर सेपरेटेड अंडर द रिलीजियस बेसिकली डिफरेंसेस. एंड ये एक करतार सिंह इज़ अ फिल्म जो कि 1959 की फिल्म है बाय सैफुल्ला सैफ और करतार सिंह का रोल प्ले किया था अलाउद्दीन ने जो कि एक सिख करेक्टर था जो कि एक विलेज इस गांव में इतनी प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है कि इन लोगों को माइग्रेट होना पड़ता है स्पेशली मुसलमानों को. सो ऑन द लेफ्ट साइड द मुस्लिम मैन और फीमेल आर स्टैंडिंग एंड ऑन द राइट साइड हिंदू मेल मैन और फीमेल आर स्टैंडिंग जिससे इनकी इवन के टर्बन स्टाइल का जो रैपिंग स्टाइल है टर्बन का उसी से आइडेंटिफिकेशन हो जाती है कि अबाउट देयर बेसिकली नेशनलिज्म. ऑन द अदर साइड इज इन माय फादर्स खाला हु माइग्रेटेड फ्रॉम जलंधर इंडिया बट दिस इज द इमेज ऑफ 19 फोटोग्राफ ऑफ 1956 एंड शी इज ऑन द स्टैंडिंग ऑन द रूफ टॉप इन ओकारा एंड वी कैन सी हर शलवार का बेसिकली शेप एंड स्टाइल विज लिंक विद द मुसरत नज़ीर ने जो पहनी हुई है ऑन द लेफ्ट साइड शलवार की शेप और वी कैन सी इट्स वेरी सिमिलैरिटी वी सी द लोअर सेवन एंड द शोअर सेवन. सो देयर इज अ यंग बॉय स्टैंडिंग लुकिंग एट द कैमरा इज माई फादर बेसिकली ही एक्सपीरियंस द पार्टीशन ऑफ इंडिया एट द एज ऑफ 4. सो वेल देयर इज अ इसमें इवन पार्टीशन के टाइम में भी दिस अ फिल्म ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्री का सीन दिस इज अ करतार सिंह के सीन और ये ओरिजिनल फोटोग्राफ है जो उस टाइम की थी. सो कैसे ड्रेसेस बेसिकली जो एक्सप्रेशन ऑफ जो ड्रेसेस हैं क्लोथ्स हैं वो एक मिजरेबल सिचुएशन को कन्वे कर रहे हैं. सो दिस इज स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जिसकी इनाग्रेशन हुई थी 1948 में. जना एंड फातिमा जना आर सिटिंग देयर एंड दिस वॉज द लास्ट स्पीच ऑफ कायज़े आज़म because after I think 40 days he was died and he basically wore a sherwani and a knee length coat with a karakul cap jo jana cap hai and basically isme unhone he said ki kaise hum we must concentrate on our basically destiny and present to true Islamic system. सो वो इस चीज़ को लेके हुए अपनी एड्रेस को स्पीच को बेसिकली कन्वे कर रहे थे. सो पाकिस्तान में जो न्यू लुक था वो बेसिकली लियाकत बेगम लियाकत अली खान फातिमा जना और एक कॉमन वुमेन की लाइफ में किस तरह से ट्रांसफ़र हुआ बिकॉज वो इंस्पिरेशन लीडर से हर लेवल पे सोसाइटी को और फिल्म्स में को मिल रही होती है.
Again, this is a slide जिसमें there is a film दुराहा 1968 की मुराद is wearing a sherwani with a band collar. Similarly, Shami Mara is in basically gota kinari ki edging ke saath dupatta on head. This is my parents ki photograph shadi ki 1968 ki jisme my father wears a sherwani and my mother is wearing a same sort of a basically dupatta on head jiski edging basically ek gota kinari se hui hui hai. So wo ek jo ek replication hai, so it's there. Post 50s mein Ayub Khan and his daughter Naseem Aurangzeb, in that picture they landed on the US basically land. और लेकिन उन्होंने कराकल कैप पहनी हुई है जो कि जना कैप जिसको कहते हैं, बिकॉज इसकी एक स्पेशलिटी और इसकी एक एक फैशन आइकॉन बहुत देर तक रहा था. सिमिलरली सारी स्वॉस का बेसिकली आइटम एंड आर्टिकल ऑन 60s जो बेसिकली रैप एंड ड्रेप करती थी एलीट क्लास वुमेन जो वर्किंग वुमेन. So it was a very basically fashionable item on 60s. This again the basically images of and photographs of National Archive of Pakistan से मैंने लिए हैं कि श्रीलंका की प्राइम मिनिस्टर विजिट करने आई थी और उस वक्त दोनों ने साड़ीज़ पहनी हुई हैं, बिकॉज इस साउथ एशियन कंट्रीज दोनों, और 1974 का ये इमेज है और वो इस वक्त इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे हैं एंड शी इज़ लिविंग इन डिपार्चर ऑफ द तरबेला. So and Bhutto in this image, they are Bhutto दो तरह के सूट पहनते थे, एक नॉच कॉलर के साथ और एक बैंड कॉलर के साथ. सो इस दोनों इमेजेस में उन्होंने बैंड कॉलर का सूट पहने हुए हैं. दिस आर दी एक फैशन 60s में आया था PIA का यूनिफॉर्म जो अडाप्ट हुआ था. पैरी कार्डन वॉज द फ्रेंच डिज़ाइनर, 1966 में उन्होंने PIA का यूनिफॉर्म डिज़ाइन किया था जिसमें फिटेड ट्राउजर्स के साथ स्लिट के बगैर नी अबव लेंथ शर्ट्स थी स्ट्रेट सिलुएट के साथ, जिसकी रेप्लिकेशन जो एक इंस्पिरेशन है वो अंदरली फिल्म में 1969 में जो कि फरीद अहमद की थी, वे कैन सी शबनम इज वेयरिंग द सेम सॉर्ट ऑफ अ शर्ट विद अ ट्विस्टेड दुपट्टा. वेल भुट्टो के टाइम में बिकॉज टूरिज्म कराची से बहुत ज़्यादा प्रमोट हुई थी और वाइट प्रिंट्स एंड ओवरलैप ब्राइट बोल्ड कलर्स बहुत बेसिकली अर्ली 70s और हिपी कल्चर बहुत कॉमन हो गया था, जिसको ग्लैमर एंड पार्टीज एंड बेसिकली क्लबिंग बहुत कॉमन, स्मोकिंग एक कॉमन आइटम था. सो दिस इज़ द इमेज ऑफ न्यूज़पेपर जिसमें दिखाया गया कि तीन फीमेल्स आर बेसिकली इंस्ट्रूमेंट बजा रही हैं, प्ले कर रही हैं और तीनों ने स्लीवलेस टॉप्स पहने हुए हैं. दिस इमेज ऑफ कराची में, सो एक कॉमन वहाँ पर बेसिकली कराची में एक आम लोग भी इस तरह से ड्रेसअप होने लगे थे. फिल्म तहजीब 1971 की फिल्म है. सो कि कैसे द एरा ऑफ 70s वॉज टर्न इंटू अ रेबेलियन बेसिकली वेज जो कि फिल्म में नज़र आता है, जैसे रानी इस एक क्लब में स्मोकिंग कर रही हैं एंड शी ड्रंक. मिस हिप्पी में शबनम बेसिकली अपने फादर से आर्ग्यू कर रही है इन दिस बाई वेयरिंग दिस वेस्टर्न ड्रेस कि उसको किसी बात से रोका ना जाए, बिकॉज वो रात को लेट आती है और क्लबिंग करती है, तो वो अपने फादर की बात को बेसिकली रिजेक्ट कर रही है एंड शी रिफ्यूज टू बेसिकली अंडरस्टैंड हिज फादर्स बेसिकली विजन. सो उस टाइम पे बेसिकली टूरिज्म से कराची नाइट लाइफ में इस तरह की एक्टिविटीज़ 1974 में जैसे चल रही थी, सो जिसकी वजह से फिल्म और जो एक आम लाइफ है वो बेसिकली लिंकअप हो रही थी. सो अगेन ये भुट्टो उनका के टाइम का न्यूज़पेपर है जो मैंने आर्काइव से लिया है. जो पिछले स्लाइड में मैंने फिल्म तहजीब का मेंशन किया है वो उसका बेसिकली मुझे वो एक इमेज न्यूज़पेपर में भी मिल गया कि वो उसका उस टाइम पे पोस्टर में एडवर्टीजमेंट के वक्त जो न्यूज़पेपर पब्लिश हुआ था उस टाइम पर. जैसे वी कैन सी बेनज़ीर भुट्टो स्टैंडिंग बिहाइंड ऑफ भुट्टो एंड मिस्टर भुट्टो के पीछे, और बेनज़ीर ने बड़ा एंड्रोजनी शॉर्ट शलवार और शर्ट पहनी हुई है, क्योंकि उस टाइम पे टीचर्स ने शलवार कमीज़ को एक मॉडर्न वर्जन एक मॉडर्न फॉर्म दे दी थी. और भुट्टो इज़ इन सफारी सूट, और भुट्टो सफारी सूट में थे, और जिसके से आप देखिए नदीम जो कि एक हीरो का रोल प्ले कर रहे हैं वो भी उस वक्त सफारी सूट में ही उन्होंने अपनी अडाप्टेशन की हुई है. और बिकॉज जो लीडर पहनता था वो एक बहुत नोबल और अच्छे करेक्टर के तौर पे उसको पोर्ट्रेट किया जाता था. और इस सीन में जो नदीम है वो बेसिकली पुलिसमैन बना हुआ है जो कि बेसिकली गुड राइट्स के लिए काम करता है.
So basically androgynous sort of shalwar kameez were adapted by a woman jo ke empowerment ko portrait karti thi on this time. So now Mera Hai Mohabbat is a film which 1975 ki film hai. Isme we can see ke jo ek dress sense bhutto ki thi wo hame even dono female and male leader usme characters mein nazar aa rahi hai. Because as I said ke वो एक एंड्रोजिनी और बड़ा मॉडर्न कन्वर्टिव स्टाइल्स यूज़ होता था और बड़ा कंटेम्प्रेरी स्टाइल यूज़ होता था दोनों ने स्टाफ पहने हुए नेक पे बिकॉज भुट्टो बहुत कलरफुल और बड़ा पोल्का डॉट्स वाले टाइस यूज़ करता था तो वो उस तरह से उसको वो मॉडरेट और विजुलाइज किया हुआ है. वेलिज्म अगेन जब ज़िया का टाइम आया सो सेंसर बोर्ड कंट्रोल द इंडस्ट्री एंड जो टेडी इंस्पायर्ड पीआईए यूनिफॉर्म था उसको भी बेसिकली कन्वर्ट किया गया 70s में. सो इफ वी सी के पंजाबी फिल्म्स बेसिकली जो अर्बन कल्चर था उसकी बहुत प्रमोशन हो रही थी एंड थ्रू हर टायर्स लाइक इन दिस पोस्टर द अथॉरिटी ऑफ बीइंग अ मैन इज शोइंग बेसिकली. और ये एक अथॉरिटी जो एक मर्द की थी वो थ्रू आउट 80s में बहुत ज़्यादा नज़र आती थी और औरत को बेसिकली थोड़ा सा पीछे रखा जाता था. बट आई मस्ट से कि जो उर्दू फिल्म्स थी उसकी बहुत बेसिकली बहुत अच्छे लेवल पे उर्दू फिल्म्स चल रही थी इन द सेंस कि बहुत हिट फिल्म्स उर्दू फिल्म्स उस टाइम पे बेसिकली रिलीज़ हुई हैं एंड 80s वाज कंसिडर्ड द रिमार्केबल एरा ऑफ फैशन इंडस्ट्री इवन बिकॉज सलवार कमीज़ को एक बहुत न्यू वर्जन में कन्वर्ट किया गया. धोती शलवार उस टाइम पर बहुत ज़्यादा इन हुई थी इवन नाजी हसन एंड जुबेर हसन उस टाइम पे ब्रिटिश बेसिकली पॉप सिंगर्स केम तो जब वो आए उन्होंने जब परफॉर्म किया तो उनको बैन कर दिया गया लेकिन बाद में स्पेशल परमिशन से वो बैन हटा दिया गया और उनके उन्होंने एक बहुत की वजह से एक वो सेटअप डेवलप हुआ फैशन एंड क्लोथिंग में लाइक शोल्डर पैड्स बहुत ज़्यादा उस टाइम पर कॉमनली यूज़ होते थे जो कि एक फैशन आइकॉन बन गया था. तो सिनेमा जो थोड़ा सा अफेक्ट हुआ वो बेसिकली VCR और फिल्म पायरेसी सिस्टम की वजह से भी हुआ बट उर्दू फिल्म जैसे कुर्बानी 1981 की हम एक है 1986 की उर्दू फिल्म्स की बहुत ज़्यादा उस टाइम पे एक अच्छी हिट फिल्म्स रिलीज़ हो रही थी. बट पंजाबी फिल्म डेवलप द लिटिल बिल अ हार्श कल्चर एट दैट टाइम जो कि ट्रेंड एक लेके आ रहे थे रिवीलिंग फिटेड सिल्क की कॉस्ट्यूम्स के थ्रू एक रिवीलिंग बॉडी को वुमेन की. सो दोनों चीज़ें आई मस्ट से के साथ साथ चल रही थी. एक टीवी बहुत टिल जो टीवी ड्रामास थे और उर्दू फिल्म थी वो हमारे इवन के नेबरहुड कंट्री में बहुत देखी जाती थी तो वो सिर्फ एक साइड पे चीज़ अफेक्ट हो रही थी. एंड इन दिस इमेज आई जस्ट वांट टू से के दैट देयर थ्री लीडर्स आर बेसिकली वी कैन सी इन वन फ्रेम फैज़ा हसन इन शेरवानी एट दिस बैक पोर्ट्रेट Bhutto in suit and Zia in his military uniform. So just how gentleman hero transformed into a the man and how sophisticated woman transformed into a rebellion woman. So वो जो transformation है वो leaders की basically system के साथ उनके dress code के साथ साथ चली आती है. And through this कैसे leaders अपनी identity अपनी specific dress code के through कन्वे कर रहा होता है टू फिल्म इंडस्ट्री टू अदर्स इंडस्ट्रीज इवन एंड फॉर टू द सोसाइटी एंड द पब्लिक पोजिशनिंग जो है वो कैसे आइडेंटिटी कंस्ट्रक्ट करती है थ्रू द ड्रेस और उसकी जो हमें इंस्पिरेशन और रेप्लिकेशन है वो नज़र आती है. वो इसलिए क्योंकि बिकॉज फैशन कल्चर एंड सोसाइटी आर क्लोजली नॉटेड एंड थैंक यू. बिकॉज एक और मैं क्योंकि असल में दोनों का मीनिंग एक ही था
So many of us dress to stand there. No, it's our practiced thing. And I definitely am not challenging, but of course, I think you don't have any references in the year 92, where Christian Dior came or Fatma Jinnah came dressed in. Did you say in 90 and 92. Begum Rana Jaya ka te liki aur Fatma Jinnah ki pictures aapne lagai hui hain aur usme Christian Dior ko reference diya hai. Aapne BIA ke reference se Perry Barton ka reference diya hai. Which was my own. ये किस हद तक authentic है this resource के जी Fatma Jinnah was equally modeled by the West to a certain extent. वो West के point of view से मैंने इसमें mention किया है कि Christian Dior 1947 में एक new look लेके आई थी और वो West में लेके आई थी. So I said कि similarly Fatma Jinnah एक new look पाकिस्तान में लेके आई थी. Okay. और जो Dior का था वो basically जैसे मैंने इसमें भी आपने Christian Dior का dress की भी तस्वीर ली. जी बिल्कुल almost similar लग रहे हैं. हाँ लेकिन वो only that this shirt is elongated. असल में आप बस से कि सर जो होता ना पूरी दुनिया में globally कहीं ना कहीं चीजें link कर रही होती हैं culturally, लेकिन सिर्फ उसकी एक थोड़ा सा celebrate region wise change हो जाती है, वरना एक problem हर जगह पे common. जैसे world war two 1940s में तो चल रहा था उस दर, लेकिन effect हमारा यहाँ पे भी हो रहा था उसका. So इसी तरह dresses में हालांकि दोनों के सिलेबस डिफरेंट है, आर्ट कह रहे वो थोड़ा सा सिमिलैरिटी है, सो वो शायद वर्ल्ड वाइज लिंकअप कर जाती है, लेकिन मेरा पॉइंट ये था कि सो मेक इट क्लियर बिकॉज दैट गिव्स द इंप्रेशन परहैप्स क्रिश्चियन डियोर वाज बिहाइंड ऑल दैट फैशन बीइंग अडैप्टेड इन पाकिस्तान और इन इंडिया और सब कुछ. तो उसको अगर ऐसे पॉइंट्स को क्लियर आई वाज जस्ट वंडरिंग ज़ाउलक आल्सो यूज्ड शेरवानी एंड also every political leader does to authenticate and maybe prove that more patriot than the patriot. ये हमारा एक ideological constraint भी है, करना भी पड़ता है पता उसके लिए सिंपल ही होता है. एक तो ये पॉइंट मुझे बताइए कि शेरवानी के सब तक एक एक्सप्लॉइटेड ड्रेस है नंबर वन पॉलिटिकल एंड मे बी ऑल्सो कल्चरली आई डोंट नो. शादियों में तो देखा है हमने तो जिन्हा का जो आपने पूरा इमेज बनाया है कि जी वेडिंग गाउन के तौर पे भी शेरवानी एंड आई नो कि हमारी कोई शादी कंप्लीट नहीं होती. देर आर वेरी फ्यू पीपल लाइक माई सेल्फ वुड ऑप्ट फॉर अ वेस्टर्न सूट टू मी, पर ना वो कहते हैं जी इसके बगैर तो बुला नहीं मिलती. तो इस पर थोड़ा सा बात करते हैं उसकी टर्बन की सारी पेज 95 पे इसका दिया हुआ है. दैट्स ओके. तो शेरवानी की एक्सप्लेनेशन सर जा ने शेरवानी से मैं अडाप्ट की थी, लेकिन मोस्टली वो अपने मिलिट्री यूनिफॉर्म में भी ज़्यादातर नज़र आते थे. तो वो इससे पहले क्योंकि जब हमारी आइडेंटिटी क्राफ्ट हुई 1947 से, तो वो एक वो ही मेन लीडर थे जिनका ड्रेस कोड बेसिकली याद रह जाता और इंस्पायर्ड करता था. सो और वो इतना स्ट्रॉन्ग बेसिकली एक उनका बिकॉज वो 1.5 साल आई थिंक जिंदा रहे आफ्टर इंडिपेंडेंस, बट वो एक पर्सोना जो है वो एक हिस्ट्री में रह गया, जिंदा रह गया. दैट वाज द बिगिनिंग ऑफ द आइडेंटिटी ड्रेस कोड आइडेंटिटी मार्क राइट. उसको एक्सप्लेनेशन बिल्कुल. हां तो क्योंकि मेरा ख्याल है ज्यादा साहब की जो शेरवानी का कपड़ा शायद पेरिस से आया था. नो आइडिया इट वॉज मच पब्लिस एंड साइकिल पता नहीं कहाँ से आई थी जो उन्होंने चढ़ के पसंद किया. आपने पेज 100 पे कैनेडीज और खान्स का कंपैरिजन किया है. जो खान इट गिव्स अ वेरी पॉइज्ड लुक एक्चुअली ऑफ फैशन इंपैक्ट्स एंड पॉलिटिकली आल्सो इंपैक्ट्स. लेकिन थोड़ा सा आप इसको जरा देखिए आप ही कि अगर आप सिर्फ एक दो फुट पीछे हो जाएंगे तो वो आपको अच्छा कैप्चर करेगा. सॉरी ये इमेजेस जो हैं ये किस हद तक इसमें इस पॉलिटिकल ड्रेस कोड में, क्योंकि ये दो बड़े लीडर्स की ग्लोबल मीटिंग है, एक कोई राइवलरी एस्पेक्ट भी चलता है इस टर्म से कि भाई पॉलिटिकल अयूब खान वाज नोन टू बी वन ऑफ द रिचेस्ट पर्सन ऑन अर्थ ऑफ द पुअरेस्ट कंट्री. तो राइवलरी एस्पेक्ट क्या देखते
movies mein hai koi yathar in terms of ek muqabla sa chalta hai na ki dress code mein bhi exactly identity ke so that's why identity ke that's Pakistani identity hai isko humne portray karna hai identities ka muqabla hai humse hum isko kis tarah difference na apni identity so ye jo vision hai na ye jo voice चेंज होता है. आई एम श्योर कि अगर इस वक्त मोहम्मद अली जना होते तो वो और तरह से चीज़ों को पोर्ट्रेट करते. अगर ज़िया इस टाइम पे इस या अयूब खान की जगह होते तो वो मिलिट्री यूनिफॉर्म में होते या फिर तो वो शायद एक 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 आपकी अपना एक आई थिंक अयूब खान एक मॉडर्न सॉर्ट ऑफ एक पॉलिटिशियन पर उन्होंने बहुत काम किया. तो वो एक जना कैप तो ज़रूर पहनते थे लेकिन सूट पहनते थे साथ इंग्लिश सूट. तो जैसे मैंने बताया कि वो एयरपोर्ट पर लैंड किया जिना कैब के साथ किया लेकिन सूट के साथ किया क्योंकि अपना एक स्टाइल ईस्ट वेस्ट कॉम्बो जी बिल्कुल. सो वो एक जिना की इंस्पिरेशन तो चल रही थी लेकिन वो ऐसा सा खत्म भी हो रही थी और आगे भी कोई ख़त्म हो गई. सो इस टाइम पर वो शायद जिना कैब तक उन तक रही है उसके बाद वो अडेप्टन पर कम नज़र आने लगी. सो ये बेसिकली यही मेरा बताने का एक बेसिकली के थ्रू पर्पज था कि ये हर एक के लिए नेशनलिज्म एक डिफरेंट तरह से होती है और हर कोई इसको हर वक्त लेके नहीं चलता और कुछ लोग इसको पकड़ के रखते हैं. शर्वानी का रंग भी ग्रे कर दिया ज़्यादातर ग्रे पहनते थे. मतलब आपने ज़्यादा के इमेज में देखा होगा कि जिना की वो इमेज जो पोर्ट्रेट था पीछे जो हर वक्त एक हर यूनिवर्सिटी में प्रिंसिपल ऑफिस में ऑर्गेनाइज लगता था वो ज़्यादा जब स्पीच कर रहे हैं तो वो जिना के इमेज नीचे चला गया और पीछे वो है वो एक आयत का एक बहुत बड़ा इमेज है कुरान का वो पोर्ट्रेट हो गया जो कि अच्छी बात है मुस्लिम कंट्री है पर उससे एक मेथोडोलॉजी और सोच का भी सही अंदाजा होता है. अच्छा ये आपने बात की भी है रिसोर्स ऑफ द रिसोर्सेज इवन ऑन स्क्रीन मगर हिस्टोरिकली स्पीकिंग कहाँ कहाँ यू सेंस द इन्फ्लुएंस ऑफ मुगल एज मुस्लिम in the dress code as it comes to us now being Pakistani. How much of Mughal actually has it to be in this dress code? Sir, asal mein ye jo sherwani ki jo transformation hai hoti hai to basically European country se chali aa rahi hai because mere ye frock coat ki shakal mein hota tha but uska structure basically shoulder level pe ek hi hota tha. Phir jab Mughal era mein aaya तो अनरखा सबसे जामा के बाद अनरखा पहना चाहता था फिर अनरखे से शेरवानी की ट्रांसफॉर्मेशन हुई बिकॉज आई रेड ऑल द हिस्ट्री इन रॉयल कॉस्ट्यूम ऑफ इंडिया में पूरा चैप्टर है अबाउट शेरवानी. सो बिकॉज वो पूरी बताया उसने कि कैसे ओरिजिन कैसे हुआ शेरवानी का फिर वो जब अनरखे के बाद शेरवानी में अडाप्टेशन हुई होगा लहरा भी हो गई थी फिर वो बेसिकली हिंदूज एंड मुस्लिम दोनों यूज़ करने लगे थे बट उसकी शेप हर कोई अकॉर्डिंगली अपने अकॉर्डिंग रखता बट उसके मेन फीचर्स वो वही रहते थे. जब जिना ने अडाप्ट किया तो आपने देखा होगा कि वेस्ट से फिटेड और नीचे से हल्का सा फ्लेयर होता था शेरवानी का और पार्टीशन से पहले वो शेरवानी के साथ चूड़ीदार पजामा पहनते थे बट जब 1947 के बाद उन्होंने चूड़ीदार पजामा की जगह शलवार ऐड की शेरवानी के साथ बिकॉज जो शलवार थी वो हमारा एक नेशनल ड्रेस भी बनता जा रहा था शलवार कमीज. तो चूड़ीदार पजामा उस वक्त सब कॉन्टिनेंट में हिंदूज मुस्लिम दोनों यूज़ करते थे तो उन्होंने मतलब इतनी वो एक सोच एक लीडर सोचता है कि वो उन्होंने अपनी चूड़ीदार पजामा रिजेक्ट करके शेरवानी को शलवार के साथ यूज़ करने लग गया आफ्टर 1947 कि अब नाउ वी आर इंडिपेंडेंट लैंड और पाकिस्तान एक कौम है. Readers definitely readers of all that you also have read, but then the audience as moviegoers or unki expectations ka koi farak padta hai. Isko main connect karunga culture and popularism. Film is part of a popular culture, so usme glamour bhi aata hai. Wo khandan ki aapne tasveer dikhi hai usme aur phir jaise ki hum filmon mein dekhte hain ki aam life mein is tarah se jab fashion show ho raha hota hai to fashion aur hota hai जब कॉमन के पास आता है तो बहुत तो इसमें ग्लैमर का एलिमेंट जो है उसका किस हद तक रोल है टू मे बी प्रमोट एंड ट्रांसफर दैट पॉलिटिकल साइड ऑफ ड्रेस कोड टू द कॉमन पब्लिक डू यू थिंक दैट आल्सो मैटर्स पॉपुलर कल्चर. सो ग्लैमर जो है ना वो भी एक बड़ी सब्जेक्टिव अप्रोच और टर्म है
क्योंकि कुछ जैसे मैंने एक इमेज दिखाया जिसमें अमजदा बेगम हुसैन बुरखा, सो मेरे ख्याल से अगर मैं विजुलाइज करूँ तो ये बड़ी ग्लैमरस मुझे वुमेन लग रही है, हालांकि पूरी कवर्ड है क्योंकि वो एक स्टेटमेंट दे रही है अपने मुखे से। अगर कोई और करे शायद वो उस चीज़ को कहे कि एक कंजर्वेटिव एक अप्रोच नज़र आ रही है। सो ये इज अ सब्जेक्टिव बेसिकली टर्म और वो वेरी करता है पर्सन टू पर्सन, तो वो किस चीज़ को वो ग्लैमर कह रहे हैं। ये भी आपने काफ़ी हद तक कवर किया है। आई एम जस्ट सेइंग दिस मोर सो दैट यू मे वर्क ऑन देम इन द फ्यूचर बिकॉज़ यू विल बी डूइंग अ ड्रेस कोड्स ऑफ अ रीजनल पार्टी, आपने किसी हद तक मेंशन किया, आपने मीडिया की दिखाई जो साड़ी का, और वो साड़ी एक तरह से नहीं मेरा ख्याल करोड़ों तरीके से बांधी जाती है और रीजनल ड्रेस कोड को रिप्रेजेंट करती है। आपने ये जो ट्रिकल डाउन थे पर्टिकुलरली मुझे इसमें थोड़ा सा रिजर्वेशन थी कि ट्रिकल डाउन यू आर सेइंग इन टॉप डाउन, व्हाइल आई वुड कोट हियर फ्रॉम मेबी फिल्म लुंगी डांस एंड आई सी इट बॉटम अप, लाइक लुंगी किस तरह से एक कॉमन ड्रेस होते होने के बावजूद एक कल्चरल इम्पैक्ट है, किस हद तक वो पॉलिटिकल बना सकती है या आइडेंटिटी मार्कर बनती है, आई डोंट नो। वुड यू लाइक टू से फ्रॉम टॉप डाउन ट्रिकल बट ट्रिकलिंग इफेक्ट कम्स फ्रॉम सर, असल में ये आप एक स्पेसिफिक शायद आपने एग्जांपल मेंशन की है लेकिन मैंने जनरल जो चीज़ें स्टडी की हैं तो उसमें जनरली ट्रिपल डाउन थ्योरी को इसी तरह से जस्टिफाई किया हुआ है। इवन लुंगी भी अगर आप धोती शलवार, जैसे मैंने एक स्लाइड मेंशन किया कि शलवार कमीज से भी धोती शलवार भी बनी, तो वो भी एक धोती से इंस्पायर्ड हुई थी, लेकिन उसको इंस्पिरेशन उसकी एक हाई क्लास यूज़ करती है तो वो लोअर की क्लासेस जो है ना उससे इंस्पायर्ड होकर फिर बाद में उसको अडेप्ट कर रही होती है। माय पॉइंट इन सेइंग दैट इज ट्राई टू प्ले विद थ्योरी, थ्योरी इज नॉट फाइनल, थ्योरी इज थ्योरी। कोई पेश किया गया ठीक है, आप ट्रिकल डाउन को कैसे इंटरप्रेट करना चाहते हैं, आप इंटरप्रेटिंग इफेक्ट ग्रोस ऑन डायमेंशंस, सो इट कैन बी बॉटम अप और इट कैन बी टॉप अप। सो ये एक थोड़ा सा मुझे लगा था कि ये मैं इनको मैं डॉक्टर से बात भी कर रहा था, थोड़ी सी स्वीपिंग स्टेटमेंट्स हियर एंड देयर। एक और स्वीपिंग स्टेटमेंट मैं पॉइंट आउट करता हूँ आपके पेज 22 पे, जहाँ आपने एक जुमला लिखा है और ड्रेस कोड को आपने एंथ्रोपोलॉजी के साथ कनेक्ट किया। I think you are saying that dress code is anthropology or anthropological. I think nudity equally is anthropological. What do you say about that? It could be like this. तो ये एंथ्रोपोलॉजी को इस तरह से डिफाइन करना कि इट्स ओनली कनेक्टेड टू ड्रेस कोड इज लाइक परहैप्स ओवरसिंपलिफाइड। आई थिंक मैंने शायद इसको ओनली का नहीं यूज़ किया होगा, इसको मैंने एक कुछ पेज 20 पेज 22 द हिस्ट्री ऑफ ड्रेस दस बिकम्स द हिस्ट्री ऑफ एंथ्रोपोलॉजी व्हिच इज ऑफ कोर्स अ क्वेश्चन मार्क टू मी। एंथ्रोपोलॉजी इज मोर देन जस्ट ड्रेस कोड, इसको आप काइंडली इस तरह देख लीजिए या कुछ भी और कोई ऐसी स्टेप इसके स्कोप को कंट्रोल कर लें। अच्छा ये थोड़ा सा मुझे आप इस पे जरा क्लियर ब्रीफ कर दें या देख लीजिएगा कि वेयर एवर यू थिंक दैट पॉलिटिक्स एंड कल्चर हैव बीन ट्रीटेड न्यूट्रली, you as a researcher can best inform us how much politics has actually maybe shaped or influenced culture, but I also see it other way around. It's culture also that shapes politics. Do you see such moments? Can you just pick on any moment? Also, मैंने उस politics को culture के point of view से basically perspective के through देखा है, because I must say qualitative research थोड़ा ज़्यादा मुश्किल काम होता है, बिकॉज उसके लिए हर एक अप्रोच डिफरेंट होती है, हर एक की बड़ी सब्जेक्टिव अप्रोच होती है। क्वांटिटेटिव में आप एक बात स्टेटमेंट करके जब करते हो तो वो एक ऑब्जेक्टिवली चीज़ें आप बस डिक्लेयर कर रहे होते हो और अगला उसको समझना होता है, बिकॉज एक फॉर्मूला अप्लाई होना होता है। ह्यूमन सोसाइटी में हर एक की जो थिंकिंग पर्सपेक्टिव विजन है वो बेसिकली
रिवॉल्व क्राफ्ट होता जाता है और मेरी आपकी या हम सब स्टूडेंट्स की एक दूसरे से बेसिकली सब्जेक्टिव अप्रोच में बात करेंगे तो डिफरेंट तरीके से अप्रोच करेंगे. सो मैंने उस दूसरे एंगल से देखा है उस एंगल से नहीं देखा. ये तमाम मीटिंग इसलिए होती है जी थोड़ा सा आप नेक्स्ट टाइम कभी इसको और रिफाइन करें नीचे थोड़ी चीज़ें भी आप दे सकते. सिमुलेटिंग द आइडियाज एंड रिप्रेजेंटिंग द आइडियाज, डू यू सी एनी डिफरेंस बिटवीन द टू पर्टिकुलरली इन टर्म्स ऑफ इडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क. अब सिमुलेशन डेफिनेटली इज एन एक्टिंग आउट मे बी मूवीज में होता है लेकिन रिप्रेजेंटेशन इज अ बिग हिस्टोरिकल. दो को आप अगर साथ रखते हैं तो वेयर डू यू थिंक दैट आइडियोलॉजी एक्चुअली कम्स इन टू प्ले इट्स रोल एंड यू हैव डेल्ट विद दैट लेकिन इसको आप थोड़ा सा एक्सपेंड करना चाहिए. सर रिप्रेजेंटेशन तो बेसिकली फिल्म है और रियलिटी बेसिकली पॉलिटिक्स और सोसाइटी है. सो इसलिए मैंने इन दोनों को इस इन टर्म के अंडर रहते हुए बात की. सो रिप्रेजेंटेशन और रियलिटी इसलिए हैंड इन हैंड है बिकॉज वो लिंकअप कर रहे होते हैं. सो मैं जो रिप्रेजेंटेशन की बात कर रही हूँ का इफेक्ट बीच में आता है तो डज दैट मेक एनी डिफरेंस. मैं शायद ये मेरा क्वेश्चन टैग दोबारा लेवल के साथ हो कि फिल्म में आप फिल्म बेचने की तो उसमें आप बहुत कुछ अगर शेरवानी कोई जैकेट वाइज चीज़ें ट्रांसफॉर्म और आइडेंटिटी बेसिकली रिवॉल्व होती जाती है. सो एक जैसी तो रही नहीं है उससे ही रिलेटेड वो ना रह सकती है फॉर योर फ्यूचर रिसर्च फर्दर ऑफ कोर्स. इवेंट वाइज भी ड्रेस कोड लगता है वही शेरवानी वेडिंग के लिए और द लेवल्स ऑफ फॉर्मेलिटी आ जाते हैं. माय पॉइंट इन सेइंग इज नॉट आस्किंग यू दैट यू हैव अ प्रॉब्लम. माय पॉइंट इन सेइंग ऑल दैट इज दैट यस योर research has future openings and you already have done a lot of research and work so I don't think I have anything else but is some very scripting ko maaf kijiyega ya main aapko nahi nahi sir sure to isme aap dekh lijiyega. So maine aapka session attend kiya hua hai FC college mein. I was there unlucky 17 sessions are there on the attend sir sir. अच्छा मैंने आपको सुना हुआ है आपने ह्यूमैनिटीज में बात की ये जो सीएनटी का जी जी एक चीज पे थोड़ा सा और बात करते हैं. आई थिंक दिस इज अ गुड फ्रेमवर्क इन टर्म्स ऑफ कॉलोनाइजर एंड कॉलोनाइज्ड. तो ड्रेस कोड का इसमें आपने यहाँ पोजिशनिंग लिखी है ना तो मैं तो इसको पोस्ट कॉलोनियल पोजिशनिंग का रेफरेंस भी दे सकता हूँ जो मैंने नहीं ज्यादा देखा. बट आई थिंक देयर इज अ लॉट ऑफ ओपनिंग इनटू दैट इन टर्म्स ऑफ अपने आइडेंटिटीज है मुस्लिम हिंदू क्रिश्चियन पारसी ये सारे ड्रेस कोड हैं और उनके ऊपर से ओवरलैपिंग भी होती है कुछ ट्रांसकल्चरली. लेकिन कॉलोनियल पोस्ट कॉलोनियल के रेफरेंस से आपका ये स्टैंड कहाँ पे है इसमें आइडेंटिटी हमारी कहाँ मतलब आपने अपना थैंक यू फॉर मेंशनिंग योर ड्रेस तो बहुत ही आज सुबह में सोच चाय भी हिंदी है ऐसा कुछ कर.
तो इसको इस तरह से किस तरह देखते हैं आप जो रेवोल्यूशन ऑफ ईस्ट वेस्ट कॉलोनाइजर सर जैसे मैंने स्टार्ट ऑफ द बैकग्राउंड स्टडी में बताया कि फैज़ आज़म फॉरन क्वालिफाइड थे वो इंग्लिश सूट में इवन के 1947 के बाद भी नज़र आते थे तो बेसिकली क्योंकि हर इंसान के एक लेकिन वो जब पब्लिक ओकेजन इवेंट पर जाते थे तो वो एक खास गेटअप के साथ जाते थे और एक चीज़ को वो पोर्ट्रे कर रहे होते थे हालांकि पर्सनल लाइफ में एक डिफरेंट स्टाइल्स और लाइफ पर्सनल लाइफ होती है तो उसमें इट डजेंट मीन कि वो शेरवानी अपनी आम लाइफ में भी पहने लेकिन इम्पॉर्टेंट ये होता है कि जो लीडर पूरे कॉम को रिप्रेजेंट कर रहा है वो क्या मैसेज कन्वे कर रहा है सो इंग्लिश इवन कम्युनिटी बिल्कुल हमारी इवन गांधी भी सेग्रीगेटेड है इन टर्म्स ऑफ नाउ वी आर आल्सो सेग्रीगेटेड ऑन सेक्टेरियन टर्म व्हिच इज अ वेरी वेरी ब्लडी थिंग कि आप ये देखें कि टर्बन्स भी जो पहननी है उनके रंग भी बोले वो भी ये सबज है तो कहाँ आएंगे जैसे मैं अगर मैं इस्लाम में डिबेट कर रहा हूँ मैंने कुछ स्लीवलेस पहना हो तो वो जस्टिफाई नहीं होगा और मेरी बात शायद समझ ना आया अपने और से वो लिंकअप ना कर सके सो मेरा जो फायदा थैंक यू सो मच इट ओपन्स अप टू अ लॉट आई एम सॉरी आई डिडंट मेंशन यूनिटी एंड आई थिंक इट गोस ऑन एंड ऑन ऑन दैट एज़ वेल और ये ड्रेस कोड्स उसमें हमारे शामिल हैं और हम उन पे बात करें या ना करें टैबू समझें जो गांधी के मैंने जो स्लाइड रखी है बहुत स्ट्रॉन्ग स्लाइड है मेरे लिए कैसे वो इंग्लिश सूट से धोती में उन्होंने पूरी जिंदगी भी गुजार दी और वो एक पॉलिटिकल मूवमेंट था सेम जो मैसेज है जो कह रहे थे लीडर का मैसेज कैसे जाता है कैसे जाता है फिर ये चीजें मैटर करती मेरा फाइनल सिर्फ एक मैसेजेशन और जो कि आप ऐड अप कर सकती हैं लेटर ऑन व्हेन यू ड्रेस कोड एंड वायलेंस आई थिंक दैट्स अनदर एरिया व्हिच यू शुड ऑलवेज वर्क ऑन इन द करंट सिनेरियो आई एम सॉरी टू से ड्रेस कोड एट टाइम्स बिकम सो इंपोजिंग जो रिस्पेक्ट ऑफ आइडेंटिटी है वो बेसिकली थोड़ी समझ आ सकती है क्योंकि करंटली 2019 जो वेस्टर्न कल्चर है वो थोड़ा बहुत कॉमनली अडाप्ट हुआ है सो मेरी एक्सपेक्टेशंस में ये एक पॉइंट थोड़ा सा मैच है He was our deepest gratitude because you were our assistant professor and you were working in the fashion. He came to me with this thing about fashion and I enrolled you into this school, in this department. Did you show sir? With this promise that we will be able to do something about fashion with him. Sure sir. आप कन्विंस करने के लिए यू नॉट कन्विंस अबाउट बिकॉज इन फैशन जिन लोगों का ख्याल था कोई आर्ट्स की तरफ जाना या फैशन की तरफ जाना फिर मैं फैशन का कोई कम्बिनेशन उस वक्त हमारे जेब में शायद उस तक क्लियर नहीं था भाई ये करना चाह रहे थे आपने क्लियर कर दिया सर हमने हम बात की थी सर हम सोशल साइंसेज के डिसिप्लिन को ना बहुत आइसोलेटेड रखते हैं सो बेसिकली हर चीज़ कोलैबोरेट और लिंक हो सकती है सो ऑल डिपेंड्स कि आप किस तरह से उसको लिंक कर सकते हैं इसलिए शुक्रिया अदा किया आपका मैंने कि आपने ये लिंक डेवलप किया है और जो भी फैशन और आर्ट्स की बात करेंगे फिल्म की बात करेंगे तो ये आपका थीसिस है थैंक यू सर और फैज़ा इसमें भी आपने टेलरिंग की तो बात ही ना की सर वो बहुत लंबाई आई एम टेलिंग यू हाउ इट ओपन्स अप तो वो मेजरमेंट्स और साइंटिफिक स्टडी ऑफ सर इट हैज 81 इमेजेस और इसमें ऑलरेडी बहुत ज्यादा मेहनत की है प्राइमरी और जाना और उसको देखना बाकी चीज़ें इसमें डेफिनेटली जो गैप्स हैं या इंस्पेक्शन की जा सकते हैं जो आप पी एच डी के लिए कर सकते हैं और जिसका रेफर किया था वर्ल्ड पॉलिटिकल पोजिशन की थोड़ा सा आप एक काम कीजिएगा अच्छा मैंने एक बात करनी चाहती सबसे पहले तो मैडम वजीहा को मैं थैंक यू मैंने स्लाइड्स बनानी थी लेकिन टाइम बहुत मैंने ले लिया आप उनका शी इज़ अ वेरी हार्ड वर्किंग सुपरवाइजर आई मस्ट से मैं 12 15 15,000 का ड्राफ्ट सबमिट करवाती थी उसका एक एक वर्ड मार्क होता था चेक होता था और डिक्टेट होता था सो मैं बहुत लकी रही इस जर्नी में एग्जैक्टली और मैंने डॉक्यूमेंट्री बनानी थी एक्चुअली तभी मेरी शायद प्रेजेंटेशन में एक डॉक्यूमेंट्री सॉर्ट ऑफ रिफ्लेक्शन नज़र आ रहा बट बहुत लास्ट मोमेंट्स में मैंने फिर डिसाइड किया कि मैं रिसर्च करती हूँ
So, and thank you so much, madam, for all the very language ko aapne understand kiya. You have a very Gora style methodology, I must say. Kyunki main kuch workshops maine America se aur Paris se ki hui hain regarding my discipline. So, Gore ki yehi approach hoti hai ki wo har cheez, har student ki baat kisi idea ko reject nahi karta. वो हर आइडिया को उसके अकॉर्डिंग शेप कर रहे हैं। सो मैंने मैडम वजीहा में तो ये पॉइंट बहुत अच्छी देखा था, दैट्स व्हाई एक कॉन्फिडेंस स्टूडेंट में बिल्ड होता है उस चीज़ से। और सर तैमूर, मुझे याद है कि जब मैं अपना फॉर्म सबमिट कराने आई थी, तो फॉर्म सबमिट कराने से पहले मैंने सोचा, और हर एक ये सोच होनी चाहिए कि फैकल्टी के लिए देखनी चाहिए कौन फैकल्टी पढ़ा रही है। सो मैंने ज़रा जंप मारी, मैंने कहा फैकल्टी छोड़ो, डीन से मिलते हैं। तो मैंने वजीहा से मैसेज किया कि चलो वजीहा, मुझे पता अंदर था कि डीन ने कहाँ मिलना मुझसे। सो मैंने मरियम से कहा, मरियम मुझे ना डीन से मिला दो। तो मरियम का जब पता करती हूँ, और विद इन फ्यू सेकेंड्स मुझे, मैं डीन के ऑफिस में बैठी थी फॉर गुड हाफ एन आवर, मैं सर गेव मी अ टाइम, और उस चीज़ ने मुझे कन्विंस किया, मैंने फिर फॉर्म सबमिट करवाया, और उस चीज़ ने मुझे कन्विंस किया कि यहाँ पे कितनी फ्लेक्सिबल अप्रोच है सिस्टम में, और इसी वजह से मैंने फिर एडमिशन लिया, और मुझे जरूरत नहीं पड़ी फैकल्टी से मिलने। ये वो जो आप इनको 10,000 वर्ड से उनके अलावा जो आप मुझे ईमेल करते जाती है। नहीं, हमने तो फायदा जी फायदा के फर्स्ट थ्योरी कोर्स की जो फर्स्ट असाइनमेंट पे रिफ्लेक्शन ये था कि अगर आप ऐसे ही काम करते रहे तो आप पीएचडी 2-3 साल में कर लेंगे। हमने ये पॉइंट आपके लिए ज़्यादा रखे थे, और नॉर्मली पावर पॉइंट आपको ऑफर करता है कि आप 24 पॉइंट यूज़ कर लें, क्योंकि हम सब बूटे हो गए, हम तो पढ़ ही नहीं सकते, आई थिंक यंग भी नहीं पढ़ सकते। हमारे दो एमएस के स्टूडेंट ने ये लिया, और डॉक्टर वसीम के स्टूडेंट भी थे, नरमीन दो चली गई थी। जी जी, सर आपको भी स्टार्ट करना। जी जी, मैंने सुने थे, और मुझे बहुत आउटस्टैंडिंग लगी थी, पूरा पूरा मैं जी फिर अब आपकी बात।